हाय गाइस, वेलकम टू माय फर्स्ट शॉर्ट वीडियो। सो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ नेचर श्योर का पोर्स एंड मार्क्स ऑयल, जो कि आपको यहाँ पे साइड में डिस्प्ले कर दिया जाएगा। सो मेल्स एंड फीमेल्स दोनों इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि जो प्रॉब्लम्स मैं आपको बताने वाली हूँ ये दोनों को फेस करनी पड़ती हैं। जैसे कि अगर आपको ओपन पोर्स की दिक्कत है, यानी कि आपके इस एरिया में बहुत ही ज्यादा गड्ढे हो जाते हैं, ये उसको फिल इन करता है। प्लस अगर आपको स्ट्रेच मार्क्स की दिक्कत है, आपके डार्क सर्कल्स हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, ब्लेमिशेस हैं, आपके अगर रिंकल्स हैं, फाइन लाइंस हैं, और अगर आपकी स्किन जो है वो मॉइस्चराइज्ड नहीं रहती है, तो ये इन सब चीजों को ठीक करने में हेल्प करता है। मैं आपको बताती हूँ कि इसको यूज कैसे करना है। ये प्लास्टिक बॉटल में आता है, और जिस भी एरिया पे आपको इसको लगाना है अच्छे से पहले उस एरिया को क्लीन कर लेना, और उसके बाद आपको इसको लेना है। थोड़ा सा ऑयल ले लीजिए या ज्यादा ले लीजिए, आप देख सकते हो मेरे हैंड में आ चुका है। जिस भी एरिया में लगाना है मैं आपको अपने फेस पे लगा के दिखाती हूँ। तो आपको इसको लगाना है अच्छे से, आपको इसको मसाज करना है जब तक कि आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। तो एज अ डेली मॉइस्चराइजर भी आप यूज कर सकते हो। मैंने इसे यूज किया है एज अ डेली मॉइस्चराइजर एंड इट इज वेरी गुड। सो इस प्रोडक्ट को बाय कीजिए, लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। ट्राई कीजिए, यूज कीजिए एंड थैंक मी लेटर।